ये स्टिची है, इसमें पता लग जाता है तो ये आपके 2 रुपये साथ में पड़ेगा ना। स्टिची है बजाय 526 प्लस गोल्ड से। इसमें सिंगल या मतलब एक तरफ आवाज आ रही है, दूसरी आवाज नहीं आ रही। एक इस हेडफोन में एक तरफ आवाज आ रही है, दूसरी नहीं आ रही। जैसे हम प्ले करते हैं तो एक ही तरफ आवाज आ रही है। तो इसको देखते हैं करके सिंपल आसान भी कैसे हो जाता है ये करने का, बिना चेंज करे हुए देखते हैं करने वाला। हम पहले हम कर लेते हैं, इसको हेडफोन लगा लेते हैं और नीचे से चेक कर लेते हैं। ऐसे पता चल जाएगा कि कौन, ये देखिए जो नहीं चल रहा है, इसमें आवाज़ नहीं आ रही, वो ये पिन है। जिसमें आवाज़ आ रही है वो ये पिन है और ये पिन है। तो एक बार सबसे पहले इसको हम सिंपल फोल्ड करके देख लेते हैं कि वो नहीं चाहिए। रोल कर लिया हमने, अब मिला के देख लेते हैं कि वैसे चलता है कि नहीं चलता है। आईफोन को दोबारा से करके देखा था, ऐसा दोबारा करवा के देगा बेटा उसे सॉफ्टवेयर है? नहीं भाई, एक बार से ये होना है और उसके बाद खोल के देखते हैं, नहीं आ रही है। अब आवाज़ आ रही है दोनों में। आवाज़ तो चलता है, आवाज़ से देखते हैं, साउंड भी कर पड़ा है। साउंड पे कोई फर्क नहीं पड़ता, तो इसको शॉर्ट करके देखते हैं। सिंपल तरीका होता है, अगर एक तो आवाज़ आ रही है और एक नहीं आ रही है, अगर चेक नहीं है, आप चेंज नहीं करना चाहते हैं, सिंपल तरीका होता है इसका
ठीक करनी चाहिए। जिससे सप्लाई जितनी आवाज़ आ रही है उसको और चेक करने के लिए आपको बताया था। वैसे जब मीटर रखेंगे तो जितनी आवाज़ आती है वो जिस स्पीड रखेंगे वो आवाज़ करेगा। आपका हेडफोन भी लगा लीजिए, हेडफोन भी आवाज़ आती है कनेक्ट से। तो चेक कर लेते हैं इसको। बस ये भी चेक कर लेंगे यार नहीं सिंपल वन बार जाने के अंदर और पूरा काम करना है। ये भी चेक कर लेंगे। पहले हम बाहर चेक करते 12 बजे आ रही है। तो 12 बजे आ रही है, सब देखें ये ला के देख लेते हैं। आ रही है आवाज़, दोनों में आवाज़ आ रही है। ठीक है, हो गया नौ क्या हो गया? एसटीसी कर रहे हैं। कौन सा क्या वाला कर दिया? कर रहा हूँ ये कर रहा हूँ। हो गया ये हो गया था।